अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम टोयोटा कैमरी गाड़ी के बारे में बात करेंगे। टोयोटा कैमरी गाड़ी है, 2014 मॉडल है ये। दोस्तों, इसका इंजन जो है वो मिसिंग कर रहा है। रोड पे चलाएं तो इंजन में बिल्कुल पावर नहीं है। आप फुल एक्सीलेटर दे दें तो फिर भी इंजन जो है अपनी मर्ज़ी से जो है रेस पकड़ता है या बहुत स्पीड में नहीं आता है, या इंजन की पावर जो है वो ख़त्म है और इंजन जो है मिसिंग भी कर रहा है। यानी कि इंजन को स्टार्ट करते हैं तो इंजन जो है मिसिंग करता है, वाइब्रेशन करता है। तो देखते हैं इस वीडियो में हम इस गाड़ी का कि ये क्या मसला है, इसका इंजन जो है वाइब्रेशन क्यों कर रहा है और इंजन की पावर जो है वो क्यों ख़त्म है। इसी वीडियो में हम इसको डायग्नोस करेंगे और इसका हल करेंगे कि इसको हम किस तरह से ठीक कर सकते हैं। हाँ तो दोस्तों, अगर आप भी किसी इसी तरह के मसले को फेस कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इसमें मैं बताऊँगा कि इंजन जो है मिसिंग क्यों करता है, उसमें क्या मसला हो सकता है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या पुराने हैं लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ये देखें दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि इसमें मसला क्या है। ये देखें, ये गाड़ी हमारी स्टार्ट है। तो अभी मैं आपको इंजन भी दिखाऊंगा, लेकिन अंदर से देखें कि जब हम इसको रेस देते हैं तो इंजन जो है रेस पकड़ने के अलावा मिसिंग करता है, वाइब्रेशन करता है। या आप इस तरह समझ सकते हैं कि जैसे इंसान है उसका सांस जो घुटता है ना, बिल्कुल उसी तरह की फीलिंग इंजन में आती है कि जैसे उसकी सांस घुट रही है। ये देखें, ये इंजन जो है बिल्कुल वाइब्रेशन कर रहा है। अभी मैं माउंटेन की तरफ आपको दिखाता हूँ। ये देखें दोस्तों, इस तरह इंजन जो है हिल रहा है, हालांकि इसको इस तरह बिल्कुल नहीं हिलना चाहिए। और जब हम इसको एक्सीलेटर देते हैं तो उस टाइम ये और ज़्यादा हिलता है। तो अभी हम इसको देखते हैं कि सबसे पहले दोस्तों, जब इस तरह का कोई मसला हो तो इंजन की जो करंट वगैरह है उसको देखते हैं और फ्यूल जो होता है उसकी सप्लाई देखते हैं। मज़ीद ये देख लें कि एक्सीलेटर दे तो इंजन और ज़्यादा हिल रहा है और ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है या और ज़्यादा मिसिंग कर रहा है। इसको मिसिंग भी आप कह सकते हैं और वाइब्रेटिंग होना भी कह सकते हैं और इंजन का शॉकिंग होना भी कह सकते हैं इसको। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसकी इग्निशन कॉइलों को खोलते हैं और देखते हैं कि इसमें करंट आ रहा है या नहीं, क्योंकि इंजन जो है मिसिंग कर रहा है। लेकिन इंजन की मिसिंग जो है वो इस तरह की नहीं है कि इसका कोई पिस्टन ही काम ना कर रहा हो या किसी कॉइल में करंट ना आ रही हो। मिसिंग जो है कुछ हल्की है। अगर कोई पिस्टन काम ना कर रहा हो या मतलब वो पिस्टन का ना काम करने की कोई भी वजह हो सकती है, या इग्निशन कॉइल हो सकती है, या करंट की सप्लाई नहीं है, स्पार्क प्लग हो सकते हैं, या फ्यूल इंजेक्टर हो सकते हैं, या पिस्टन का प्रेशर ख़राब हो सकता है। तो सबसे पहले ये देखें, हम इसकी कॉइलों को चेक करते हैं। तो आप इस तरह उठाएं तो आपको करंट जो है जाता हुआ महसूस होता है और आवाज़ आती है। तो बिल्कुल पहले नंबर वाले में भी करंट आ रही है और दूसरे और तीसरे में भी। तो ये इसका लास्ट पिस्टन है। 4 सिलेंडर गाड़ी है दोस्तों, 2.5L इसका इंजन है, 2AR इस इंजन का नाम है, 2500 सीसी इंजन है। तो ये देखें जी, करंट जो है बिल्कुल ओके है दोस्तों, करंट इसमें आ रही है। तो अगर फ्यूल का जो पंप है अगर उसका मसला हो तो फिर गाड़ी जो है कम से कम इस तरह स्टार्टिंग में जो है वाइब्रेटिंग नहीं करती है। जब आप उसको एक्सीलेटर देते हैं या रोड पे ज़्यादा एक्सीलेट करें तो उस टाइम जो है इंजन वाइब्रेट करता है या इंजन की पावर ख़त्म होती है। तो फ्यूल प्रेशर इसका अब हम नहीं चेक करेंगे, क्योंकि मेरे ख्याल से फ्यूल प्रेशर तो इसका ठीक है। लेकिन अगर आप की साथ भी इसी तरह का कोई मसला है तो आप करंट चेक करने के बाद फ्यूल का जो पंप होता है, फ्यूल पंप का प्रेशर वो चेक करना चाहिए, क्योंकि बाज़ औक़ात इस तरह के मसले में फ्यूल पंप का भी मसला हो सकता है। तो जी, करंट इसकी ओके है बिल्कुल। तो पिस्टन जो है वो चारों काम कर रहे हैं, लेकिन 1-2 पिस्टन अंदर से कुछ कम काम कर रहा है और कुछ ज़्यादा कर रहे हैं, यानी कि चारों पिस्टन बिल्कुल बराबर काम नहीं कर रहे हैं। तो इग्निशन कॉइलों को हम वापस से लगाते हैं और उसके बाद दोस्तों मेरे ख्याल से इसके जो ना फ्यूल इंजेक्टर होते हैं उनका मसला है। अगर तो वो कोई पिस्टन ऐसा होता कि कोई बिल्कुल भी काम ना कर रहा होता तो फिर हम सिर्फ उसी पिस्टन का काम करते, या उसी इग्निशन कॉइल का या उसी फ्यूल इंजेक्टर का, उसी को हम देखते। लेकिन ये चारों काम कर रहे हैं लेकिन कम कर रहे हैं, तो इसलिए अब हम इसका फ्यूल इंजेक्टर को रिमूव करेंगे और उनको देखेंगे कि उनकी क्या कंडीशन है। तो उम्मीद करता हूं कि इस तरह से सही हो जाएगी। इंजन को अब हम करते हैं बंद दोस्तों, तो उसके बाद इसके हम फ्यूल इंजेक्टर को खोलते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी और आपको काफ़ी कुछ इसमें से सीखने को मिलेगा।
तो अब तक आपने देख लिया है कि एक इंजन जो है वो किस तरह से वाइब्रेशन करता है और उसको आप किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो ये जी इसकी बैक साइड पे दोस्तों, इंजन की जो बैक साइड होती है उस साइड पे इसके फ्यूल इंजेक्टर आते हैं। जितने सिलेंडर गाड़ी होगी उतने ही उसके फ्यूल इंजेक्टर होते हैं। तो ये 4 सिलेंडर गाड़ी है तो इसके 4 ही फ्यूल इंजेक्टर है। हालांकि जो नए मॉडल्स हैं उनमें जो 2019 या 2020, 21, 22 के जो मॉडल्स हैं उनमें एक पिस्टन के दो इंजेक्टर भी होते हैं, लेकिन ये जो गाड़ियाँ हैं इनमें तो एक पिस्टन का एक ही इंजेक्टर होता है। तो जी इनकी सबसे पहले हम इसका स्विच जो है उसको रिमूव करते हैं। तो उसको रिमूव करने के बाद इसके 12 नंबर के जो हैं वो बोल्ट्स लगे होते हैं 2, तो उनको रिमूव करके आप आसानी के फ्यूल इंजेक्टर को हटा सकते हैं। तो दोस्तों इनको हटाते वक्त भी इसमें फ्यूल का प्रेशर होता है। अगर आप पीछे से पहले जहाँ पर इसका फ्यूल पंप लगा होता है पीछे वाली सीट के नीचे, उसको उतार के, तो अगर आप इसके पंप का स्विच जो है उसको रिमूव करके इंजन को स्टार्ट करें तो जो पाइपों में प्रेशर होता है वो जो है ख़त्म हो जाता है। तो उसके बाद अगर आप फ्यूल इंजेक्टर को रिमूव करते हैं तो यहाँ पर प्रेशर नहीं आता है। तो यही सही तरीका होता है असल में इसके पाइप को रिमूव करने का। लेकिन हम इस तरह का कुछ नहीं कर रहे हैं, डायरेक्ट ही यहाँ से खोल रहे हैं। तो इस कंडीशन में ये होता है कि यहाँ पर जो पेट्रोल होता है वो काफ़ी ज़्यादा फिर निकलता है इनके फ्यूल इंजेक्टर की जो जगह है वहाँ से। तो बस ये जो है ख्याल रखना चाहिए कि जब आप पेट्रोल का काम करें तो आपके पास कोई भी इस तरह की चीज़ या कोई ऐसी जगह नहीं होनी चाहिए जहाँ से कोई चिंगारी जो है वो निकले और वो आग का सबब बने। बस ये एहतियात करनी चाहिए। और सिलेंसर वाली साइड का भी ख्याल रखना चाहिए कि इस साइड पे पेट्रोल जो है वो किसी तरह से ना आए। तो दोस्तों 12 नंबर के 2 इसके बोल्ट्स होते हैं उनको रिमूव करते हैं हम, और इसकी साइडों पे पीछे 10 नंबर के भी 3 जो है बोल्ट्स लगे होते हैं जो कि इसकी वायरिंग के साथ लगे होते हैं, तो उनको भी रिमूव कर देना चाहिए। उनको रिमूव करने से आप फ्यूल इंजेक्टर जिसमें लगे हुए होते हैं उस पूरे पाइप को ही आप आसानी से बाहर निकाल के तो फ्यूल इंजेक्टर को भी आसानी से रिमूव कर लेंगे। और बाद में जब आप उनको इंस्टॉल करेंगे तो तब भी आप उनको आसानी से इंस्टॉल कर सकेंगे। पीछे ये बैक साइड पे होते हैं, वहाँ पर नज़र भी नहीं जाती है, तकरीबन बगैर देखे ही इनको आप खोल सकते हैं। ये देखें वहाँ पर मेरी नज़र नहीं जा रही है, और जब इंस्टॉल करना होता है तो उस टाइम तो बिल्कुल कुछ नज़र नहीं आता। खोलते वक्त तो आसानी से खोल सकते हैं कि बोल्ट जो है वो रिमूव किए और ऊपर की तरफ खींच लिया, लेकिन जब लगाने होते हैं तो उस टाइम पे ज़ाहिर है नीचे से कुछ नज़र आएगा, तो फिर ही हम उनकी जो लोकेशन है वहाँ पर उनको इंस्टॉल कर सकेंगे। लेकिन आप देखना कि वीडियो में इस तरह अगर इसको आप मुकम्मल को बाहर निकाल लें तो यहाँ पर तो आप इनको इंस्टॉल कर सकते हैं आसानी से, और नीचे की तरफ जब इनको हम फ़िक्स करते हैं तो वहाँ पर भी आसानी से फिर आहिस्ता आहिस्ता हिलाने से फ़िक्स हो जाते हैं। तो दोस्तों फ्यूल इंजेक्टर की हालत जो है वो काफ़ी गंदी है, आपको नज़र भी आ रही है। मज़ीद मैं अभी आपको नज़दीक करके दिखाता हूँ। तो इंशाल्लाह इनको साफ़ करने से जो मसला है हमारी गाड़ी का वो सही हो जाएगा। तो जी जब आप इनको रिमूव करें तो इसके जो गैस्केट वगैरह लगी हुई होती हैं इनका ख्याल रख लेना चाहिए, देख लेना चाहिए सब अपनी जगह पर ही हैं या कोई रिमूव हो चुकी है इंजेक्टर के साथ या कोई साइड पे गिर तो नहीं गई है। तो ये देखें जी ये फ्यूल इंजेक्टर की वो जगह है जहाँ पर वो नीचे इसके हेड के अंदर लगे हुए होते हैं, सिलेंडर हेड के अंदर लगते हैं जी ये। तो ये जी इसके फ्यूल इंजेक्टर है। ये देखें इनकी हालत आगे से जहाँ से इसने स्प्रे करना होता है फ्यूल को वो देखें बिल्कुल बंद हुई है, हालांकि उन सुराख को तो बिल्कुल सही नज़र आना चाहिए। और साइडों पे भी कार्बन आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा कार्बन जमा हुआ है। तो दोस्तों इनको साफ़ करने के काफ़ी तरीके हैं, लेकिन मैं इनको सबसे पहले तो पेट्रोल से इस तरह साफ़ कर लेता हूँ कुछ, उसके बाद इसके आगे की तरफ जो कार्बन वगैरह जमा हुआ है वो आप किसी भी ब्रश की मदद से, लोहे का ब्रश हो या कोई दूसरा ब्रश हो, उससे आप इनको साफ़ करें। और साफ़ करने के बाद इनको जो है अंदर से क्लीन करने के लिए और प्रोसीजर है तो उसको हम करेंगे। पहले हम इनको सबको इस तरह से साफ़ कर लेते हैं। इस तरह साफ़ कर लेने से बिल्कुल कोई मसला नहीं है, क्योंकि पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी तो कुछ दोस्तों ने कमेंट्स किया था कि इस तरह से आप इनको स्प्रे ब्रश की मदद से साफ़ करते हैं तो आगे से ख़राब हो जाती हैं, इस तरह नहीं करना चाहिए। हालांकि बिल्कुल इस तरह का कोई मसला नहीं है, क्योंकि आगे से ये थोड़ा सा इसमें प्लास्टिक लगा हुआ है वो भी काफ़ी सख्त है, वहाँ से आप इसको एहतियात से साफ़ करें। और बाकी सारा लोहे का ही होता है, क्योंकि जब ये पिस्टन में लगे हुए होते हैं अपनी जगह पर, वहाँ पर इतने
जो धमाके होते हैं जब स्पार्क होता है फ्यूल का तो और करंट का, तो वो ये जो आगे इसमें प्लास्टिक लगा हुआ है वो उस टाइम भी नहीं जलता है, इसको कुछ नहीं होता है। तो इस तरह ब्रश से साफ़ करने से इनको क्या होगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये जी हमारे पास इसके जो इंजेक्टर हैं इनको साफ़ करने के लिए ये एक मशीन है। इसमें हमने जी फ्यूल जो है वो ब्रेक ऑयल डाला हुआ है दोस्तों, ब्रेक ऑयल, और इसके अलावा इसके जो इंजेक्टर होते हैं इनको साफ़ करने वाला भी क्लीनर जो है वो भी मिलता है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैंने इसमें ब्रेक ऑयल ही डाला हुआ है और इसी से साफ़ करता हूँ ज़्यादातर, तो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। तो ये जी हमने इसको आधा घंटा टाइम लगाया, तो उसके बाद इसको हमने स्टार्ट कर दिया। तो ये इसका साफ़ करने का तरीका ये है दोस्तों कि इसको स्टार्ट करने से ये वाइब्रेट करती है। अब ये जो है वाइब्रेट हो रही है इस तरह से, और इसका जो ऑयल हमने इसके अंदर डाला हुआ है ये गर्म हो जाता है। तो वो जब वाइब्रेट करती है और ऑयल वगैरह गर्म हो जाता है तो इसके जो ये फ्यूल इंजेक्टर हैं इनके अंदर भी पिस्टन लगे हुए होते हैं, तो वो जो है रिमूव होते हैं, हरकत करते हैं। तो ये ऑयल जो है सब कचरे को या जो भी अंदर गंद होता है उसको बाहर निकाल देता है और बिल्कुल साफ़ हो जाते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल फ्यूल इसके इंजेक्टर जो हैं बिल्कुल नई हालत के हो गए हैं। प्लास्टिक बाहर की तरफ तो कुछ इसमें मट्टी लगी हुई है, लेकिन अंदर से और आगे से आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ओके हो चुके हैं। तो दोस्तों अब हम इनको इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करते वक्त इंजन ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है। कोई भी ऐसी जगह हो जहाँ पर ओ रिंग वगैरह लगती हो, रबड़ वगैरह लगती हो, उसको ऑयल लगा कर ही लगाना चाहिए। लेकिन अगर आप इनको ऑयल नहीं लगाएंगे तो बिल्कुल ये या तो टेढ़े लगेंगे, और अगर आप इनको सही लगा भी देंगे ज़्यादा दबाकर तो इसकी जो ओ रिंगें हैं ये रेड आपको नज़र आ रही हैं, तो ये डैमेज हो जाती हैं या टेढ़ी हो जाती हैं, तो बाद में फ्यूल जो है वो लीक करेगा। तो इसमें बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहिए। फ्यूल अगर लीक हो और आप ना देखें तो आपको पता ही है कि फ्यूल में आग जो है वो किस तरह से लगती है, तो वो और किसी बड़े हादसे का सबब बन सकता है। तो इसलिए ऑयल लगाएं ऊपर की तरफ भी और नीचे की तरफ भी। इंजन ऑयल लगा लें आप या कोई भी ऑयल लगा लें, बिल्कुल कोई मसला नहीं है, सब ऑयल लग जाएंगे। तो ये जी हमने इनको अपनी जगह पर ऊपर की तरफ फिट कर दिया, और नीचे वाली जो इसमें इसकी सीट होती हैं या रबड़ आप बोल सकते हैं वो नीचे ही लगी हुई हैं। तो उसके अंदर आप देख सकते हैं कि हम इसको अब एक एक करके बैठाएंगे, क्योंकि सब एकदम से तो नहीं बैठते हैं, कुछ राइट लेफ़्ट पे करना पड़ता है। तो ये देखें जी, ये अब आँख से तो बिल्कुल नज़र नहीं आते हैं। अगर आप इस इंजन के बाहर से देखें तो ये कैमरे की वजह से जो है नज़र आ रहे हैं। मैं भी कैमरे में देखकर ही इनको नीचे बैठा रहा हूँ जहाँ पर इन्होंने बैठना है या फिक्स होना है अपनी जगह पर। तो बाज़ औक़ात तो ये बहुत आसानी से लग जाते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात जो है किसी साइड से ज़्यादा तंग करने लग जाती हैं। आप देख सकते हैं कि नीचे जहाँ पर इन्होंने घुसना है वो जो है सुराख नीचे है काफ़ी, तो वहाँ पर इन्हों को लगाने में ज़रा मसला ही होता है, लेकिन तकरीबन बैठ चुकी है। इस साइड से ये थोड़ा सा बाकी है। तो ये जी इस तरह से ओके हो चुका है। तो इंजन ऑयल लगाना ना जी भूलें, इंजन ऑयल जो है वो ज़रूर लगाएं, क्योंकि उसकी वजह से फिर ये सही तरह से बैठ जाते हैं अपनी जगह पर। ये आप इसकी ओ रिंग एक देख सकते हैं रेड, ये गिर चुकी थी, लेकिन मैंने अब इसकी ओ रिंग एक नई लगा दी है, तब्दील कर दी है। तो ये इस तरह से साइडों पे गिर जाती हैं, तो इनका ध्यान रखना चाहिए। अगर आप इसको ना लगाएंगे तो फिर भी फ्यूल जो है वो लीक होगा। इनका लगाना बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर फ्यूल इंजेक्टर कभी नहीं चलेगा। तो ये देखें जी, काफ़ी देर हो चुकी है इसको बिठाने में, लेकिन अपनी जगह पर नहीं बैठ रहा। 3 बैठ चुके हैं और ये वाला जो है मसला कर रहा है, तो बैठ ही जाएगा इंशाल्लाह। हाँ तो जी उसके बाद आसानी से बैठ जाएं तो आप इसके 2 ही बोल्ट्स हैं 12 नंबर के, 2 बोल्ट्स को लगा कर इनको टाइट करेंगे तो बिल्कुल ओके हो चुका है। और इसमें कोई इतना मसला नहीं है, इनका बिल्कुल आसान है इनको खोलना और लगाना, बस थोड़ी सी एहतियात से काम जो है होता है इनका। उसके बाद जी दोस्तों ये इसके साइडों पे आप देख सकते हैं जो इसकी ये तारें लगी हुई हैं, ये भी खुले हुए हैं। इसके बोल्ट्स 10 नंबर के वो इसीलिए खोले हैं कि हमने इसके पाइप को ऊपर की तरफ निकाला है, तो वो उनको खोलने से ही आप ऊपर की तरफ निकाल सकते हैं। अगर आप उनको ना खोलें तो फिर आप इनको बाहर की तरफ नहीं निकाल सकेंगे। तो यहीं पर इसको अंदर की तरफ ही रख के रिमूव करना और लगाना जो है बिल्कुल मुमकिन नहीं है, बहुत मुश्किल है फिर।
तो इस तरह हम इनको आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं। तो ये जी 12 नंबर इसके बोल्ट्स जो हैं वो टाइट हो चुके हैं। इनको टाइट करने के बाद हम इसके जो फ्यूल इंजेक्टर इनके स्विच लगाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपने फ्यूल इंजेक्टर तब्दील करने का तरीका जो है वो देख लिया होगा और आप आसानी से अपनी गाड़ी के फ्यूल इंजेक्टर खोल भी सकेंगे और इंशाल्लाह लगा भी सकेंगे। तो इस तरह हिला लें दोस्तों। ये देखें लगाने के बाद जो बोल्ट्स हैं वो टाइट करने के बाद ये इस तरह से हरकत करने चाहिए। अगर इस तरह हरकत करते हैं तो फिर आपके फ्यूल इंजेक्टर बिल्कुल सही लगे हैं। लेकिन अगर कोई सही हरकत नहीं कर रहा है तो उसकी रिंग वगैरह जो है वो टेढ़ी हो चुकी है या वो फंस चुकी है, तो फिर वो जो है लीक होगा। उसको इंस्टॉल करके रिस्क नहीं लेना चाहिए, उसको खोल कर दोबारा से चेक कर लेना चाहिए। लेकिन जिस तरह मैंने हिला के दिखाए हैं, अगर इस तरह से हिलते हैं तो फिर बिल्कुल ओके हैं। तो ये जी हमने इसका एक जो है उसका स्विच लगा दिया है। उसके बाद इसके हम दूसरे फ्यूल इंजेक्टर के स्विच लगाते हैं। इन सब को लगाने के बाद फिर हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या इसका नतीजा निकला। इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक होगी। तो दोस्तों अगर आपको किसी बात की समझ नहीं आती है या अगर मज़ीद कुछ आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं, आपको फ़ौरी रिप्लाई किया जाएगा। उम्मीद करता हूं कि अगर आप मुकम्मल वीडियो देख लेंगे तो बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी गाड़ी के साथ इस तरह का मसला हो तो आप खुद अपनी गाड़ी को सही कर सकेंगे। तो ये जी हमारे फ्यूल इंजेक्टर तब्दील हो चुकी हैं। ये वो वायरिंग है इसकी जिसको मैंने बताया आपको पहले भी कि 10 नंबर के बस बोल्ट्स हमने यहाँ से रिमूव किए हैं। तो इनके जो बोल्ट्स हैं वो भी हम लगा देते हैं क्योंकि काम हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। एक दफ़ा ही काम मुकम्मल करके उसके बाद ही मैं दूसरा काम करता हूँ, उसको नहीं छोड़ता कि यानी कि मुझे यकीन होता है कि बिल्कुल काम मेरा जो है वो सही हो गया है, रिस्क पे काम नहीं करता हूँ मैं। तो इंशाल्लाह बिल्कुल ओके हमारे फ्यूल इंजेक्टर हो चुके हैं, लग चुके हैं। तो गाड़ी हमारी बिल्कुल सही ही होगी। इसलिए यहीं से अब इसको सबको टाइट करने के बाद ही हम इंजन को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और चैनल को विज़िट करें। चैनल पर टोयोटा के तमाम इंजन, अभी इसी गाड़ी का जो ये इंजन है 2ZR या 2AR है, ये 2AR है और 2500 सीसी है। इसके अलावा टोयोटा कैमरी में 2AZ इंजन आता है या करोला या लैंड क्रूज़र गाड़ियों के तमाम इंजन V8 और V6 की जो वीडियोस हैं इंजन डिसअसेंबल की और इंजन को रिबिल्ड की, इंजन ओवरहाल किस तरह कर सकते हैं, वीडियोस दोस्तों चैनल पर पहले से मौजूद हैं। आप विज़िट करें, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो ये देखें जी, ये लास्ट इंस्पेक्शन कर रहा हूँ, सब कुछ ओके हो चुका है। अब हम करते हैं इंजन को स्टार्ट। तो देखते हैं कि कैसी स्टार्टिंग है इसकी। हाँ तो दोस्तों इंजन हमारा स्टार्ट हो चुका है और पहली स्टार्टिंग तो इसकी ज़ाहिर है इसी तरह होनी थी क्योंकि पाइपों में से फ्यूल जो है वो बिल्कुल निकल चुका था, तो प्रेशर नहीं था। हमने इंजन को स्टार्ट किया और जब इस तरह का कोई भी काम करें तो बिल्कुल स्टार्ट इसी तरह करना चाहिए, लंबा सलफ़ नहीं देना चाहिए। आप एक दफ़ा दो दफ़ा थोड़ा थोड़ा सा सलफ़ दें और दूसरे या तीसरे में ऑटोमेटिक ही सही स्टार्ट हो जाती है गाड़ी। तो दोस्तों वाइब्रेशन भी नहीं है बिल्कुल इंजन में, आप देख सकते हैं कि जो पहले वाइब्रेशन थी वो बिल्कुल अब इस तरह की नहीं है। एक्सीलेटर भी दें फिर भी नहीं है और वैसे भी ये देखें पहले इस तरह जो है ज़ाहिर नज़र आ रही थी बिल्कुल। ये माउंटेन साइड से पहले भी मैंने आपको दिखाया था तो इंजन कितना ज़्यादा हिल रहा था या वाइब्रेशन कर रहा था। तो अब दोस्तों वो वाइब्रेशन जो है इसकी ख़त्म हो चुकी है। मज़ीद अब अंदर की तरफ से मैं आपको एक्सीलेटर जिस तरह पहले दे रहा था सेम उसी तरह मैं आपको करके दिखाता हूं, तो आप ख़ुद भी देख सकते हैं कि बिल्कुल एक्सीलेटर जो है सही है। ये देखें इंजन में पावर आ गई है, एक्सीलेटर देने से गाड़ी जो है उठ रही है, यानी कि गाड़ी कह रही है कि मुझे एक्सीलेटर दो और मैं निकलूं। हालांकि पहले इसके उल्ट था, एक्सीलेटर देते थे तो इंजन वहीं पर बैठ जाता था या घुटा हुआ महसूस करता था, लेकिन अब इस तरह की कोई कंडीशन नहीं है। ये देखें थोड़ा सा एक्सीलेटर देने से आरपीएम जो है वो कहाँ पर जा रहा है।
तो दोस्तों गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके हो चुकी है। मज़ीद ये अब हम इसको दोबारा से स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग भी ओके है, बिल्कुल सही है। हालांकि जब ये फ्यूल इंजेक्टर का मसला हो तो इंजन में आपने पहले इंजन की आवाज़ भी जो है वो सही नहीं होता है। इंजन की अंदर से आवाज़ इस तरह आती है कि इंजन के अंदर कोई मसला है, हालांकि वो फ्यूल इंजेक्टर की वजह से ही होता है। जब बैलेंस नहीं रहता है इंजन का तो वो मुख्तलिफ़ आवाज़ें निकालता है। तो दोस्तों हमने इसको टेस्ट भी किया रोड पे, तो रोड पर टेस्ट करने से भी जो है इंजन हमारा बिल्कुल ओके है, बिल्कुल सही पावर इंजन में। इसकी चेक लाइट ऑन है, इसको हम देखते हैं कि ये क्या मसला है, ये क्यों ऑन है। हाँ तो जी उसको चेक करने के लिए हमने कंप्यूटर लगाया, क्योंकि कोई भी लाइट जो है वो ऑन हो तो उसको तो आप कंप्यूटर की मदद से ही चेक कर सकते हैं कि वो लाइट जो है वो क्यों ऑन है। तो चेक लाइट ऑन हो तो उसका मतलब ये होता है कि आपके इंजन में या ट्रांसमिशन की जो वायरिंग है और इंजन की जो वायरिंग है उन दोनों में कोई मसला है, या इंजन में है या ट्रांसमिशन में है, चेक लाइट की वजह से। और दूसरी जो लाइटें होती हैं ABS वगैरह की, उसका मतलब होता है कि आपके ABS का जो सिस्टम है उसमें कोई मसला है। तो ये जी हमने इसका इंजन DTC किया है। तो ये देखें सबसे पहले इग्निशन कोयलें आई हैं इसकी, वो हमने ज़ाहिर है जब इसके रिमूव किए थी इग्निशन कोयलें तो इंजन हमारा स्टार्ट था, तो वो रिमूव करें तो फिर चेक लाइट ऑन जो है वो ऑन हो जाती है चेक लाइट। तो उसके बाद जिसका रोग आइडलिंग आ रही है तो वो बिल्कुल इंजन मिसिंग कर रहा था, इसीलिए है वो। तो इन सब को हम क्लियर करते हैं, और क्लियर करने के बाद ये देखिए अब इसकी चेक लाइट जो है वो ऑफ़ हो चुकी है। तो अब हम इसको इंजन को दोबारा से स्टार्ट करते हैं, और अगर अब कोई मसला हुआ तो फिर दोबारा वो लाइट ऑन हो जाएगी, तो फिर हम चेक कर लेंगे। लेकिन उम्मीद है कि इस तरह का कोई मसला नहीं था। ये हमने जी लास्ट इसकी इंस्पेक्शन की है, लीकिंग बिल्कुल कोई नहीं है। तो अब हम इस गाड़ी को इंशाल्लाह रोड पर टेस्ट करेंगे। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल वाइब्रेटिंग जो है या मिसिंग जो है इंजन की बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, बिल्कुल इस तरह का कोई मसला नहीं है। इंजन की आवाज़ भी आप देखें कि इंजन की आवाज़ जो है वो भी बिल्कुल सही हो गई है। पहले इंजन की आवाज़ भी जो है इस तरह की नहीं थी। तो जी लाजमी चेक कर लेना चाहिए, ये मैं इसलिए दोबारा देख रहा हूँ कि आपको भी पता चल जाए। जब आप इस तरह का कोई फ्यूल का काम करें तो बहुत अच्छी तरह से देख लेना चाहिए, तसल्ली कर लेनी चाहिए कि बिल्कुल कोई लीकिंग नहीं है, उसके बाद ही आप बोनट को बंद करें। तो इसलिए हमने भी तसल्ली कर ली है, बिल्कुल ओके है, कोई लीकिंग नहीं है। तो अब जी हमारा देख सकते हैं आप काम मुकम्मल हो चुका है। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छी तरह से समझ आ चुकी होगी, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं या कुछ बताना चाहते हैं तो बिल्कुल आप बताएं या पूछें, आपको फ़ौरी रिप्लाई किया जाएगा। तो अब हम गाड़ी को रोड पर टेस्ट करते हैं। इंशाल्लाह गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके हो चुकी है। तो दोस्तों आज की वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन थी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।